दादी जबरदस्ती मछली को पिज्जा खिला देती हैं, जिससे मछली का पेट खराब हो जाता है और मछली बहुत ज्यादा उल्टी करती है। फिर दादी बंदर के पास जाती हैं और सब कुछ बता देती हैं। फिर बंदर बालू के साथ मिलकर एक बोटी ढूंढता है और बोटी से हरी रंग की दवा बनाता है। फिर बंदर दवाई दादी को दे देता है। दादी दवाई को लेकर मछली को खिला देती है, जिससे मछली ठीक हो जाती है। लेकिन मछली रोने लगती है और कहती है, दादी के लिए लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। रुको रुको रुको, एक ही तो स्टोरी देख ली, अब आप हमारा जो कंटेंट है उसकी एक स्टोरी देख लीजिए। ये डिस्क्रिप्शन के ऊपर जो आपको ये लिंक दिखाई दे रहा है, वीडियो का नेम भी होगा, उस पर क्लिक करें और हमारी फुल वीडियो वॉच करें। हम लोग इतनी मेहनत पसीने से शूट करते हैं और आप लोग देखते भी नहीं, जल्दी से वॉच करें। बाय।